देख सकते हैं आज मेरे पास एक एसर का लैपटॉप आया हुआ है जिसका कि ये जो हिंज है इसका पूरा ढीला है। तो इसी को टाइट करना है और इसमें एसएसडी लगाना है। इसमें कीबोर्ड भी चेंज करना है। तो आज मैं आपको ये सब दिखाने वाला हूँ इसमें एसएसडी लगाकर। कीबोर्ड का वीडियो तो हमने पहले भी बना चुका हूँ। तो इसका कीबोर्ड लगाकर आपको एसएसडी किस टाइप से लगेगा, इसका हिंज कैसे टाइट होगा ये दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हैं इसमें स्लॉट दिया हुआ है M.2 SSD का। तो यहाँ पे हम SSD लगाएंगे और ये रहा इसका हार्ड ड्राइव, 1 TB का हार्ड ड्राइव है। ये यहाँ पर दिया हुआ है स्लॉट। तो इसमें SATA SSD नहीं लगेगा, इसमें आपको SSD M.2 लगेगा। तो ये देखिए M.2 SSD सिम्ट्रोनिक्स का है, 256 GB। तो इसको यहाँ पे इस टाइप से लगा कर यहाँ पर नट कसना होगा। तो यहाँ पे स्क्रू दिया हुआ है, तो स्क्रू को पहले खोल लेते हैं। हमने स्क्रू निकाल दिया इसमें से और इसको इस टाइप से यहाँ पे सेट करना होगा। देखते हैं इसी टाइप से आपको SSD को सेट करना होगा। इसका जो है हार्ड डिस्क में डाटा है, तो हार्ड डिस्क का कनेक्शन जो है हम यहाँ से निकाल देंगे। देखिए ये इसका हार्ड डिस्क का कनेक्शन है, तो यहाँ से इसका वायर हम निकाल देते हैं इसमें, क्योंकि अभी विंडो इंस्टॉल करना होगा हमको। तो इसमें विंडो इंस्टॉल कर लेते हैं, देख लीजिए। तो चलिए हमने SSD लगा दिया है इसमें। अब इसका जो है पहले हम डाटा जो इसका OS है OS अपलोड कर लेते हैं। वायर को कनेक्ट करके और इसमें विंडो वगैरह सब अपलोड हो गया। तो हिंज था, हिंज भी हमने अच्छा से इसको टाइट कर दिए हैं। तो वीडियो कैसा लगा हो कमेंट सेक्शन में बताएं। अब इसका हिंज को करना है तो पहले बैटरी का कनेक्शन निकालेंगे यहाँ से। बैटरी का कनेक्शन निकालने के बाद इसका जो देखिए डिस्प्ले का केबल है, डिस्प्ले पत्ता यहाँ से रिमूव करेंगे इस टाइप से। ये वाईफाई कार्ड है, वाईफाई कार्ड का वायर यहाँ से डिस्कनेक्ट करेंगे। ये जो स्क्रू वगैरह है, स्क्रू वगैरह सब खोल लेंगे यहाँ से। इस साइड भी सेम इसी टाइप से खुलेगा। इस टाइप से खड़ा करना होगा। चक्कू गिर गया, तो इसको यहाँ से इस टाइप से खोलना होगा सबको। इसी टाइप से आपको पूरा इसको खोलना होगा। देख सकते हैं हमने खोल दिया हूँ। अब यहाँ से इसका जो है स्क्रू इसी को टाइट करेंगे थोड़ा सा दोनों का। नीचे इसी टाइप से इसको बाहर निकाल दिया यहाँ से। इसको भी सेम उसी टाइप से खोलना है। और ये जो स्क्रू है जैसे इसको टाइट थोड़ा थोड़ा करेंगे। इस टाइप से इसको पकड़ कर यहाँ से ये जो वायर है नट है इसको टाइट करना होगा इस टाइप से।
ठीक है, थोड़ा टाइट हो गया, ये ढीला था। तो अब सेम चीज़ इसको भी करना है, ऐसे इसको भी ढीला करेंगे, सॉरी टाइट करेंगे। तो बैटरी है, लाइन नहीं है। 470 बैटरी देख लो। टाइट हो गया ये भी। तो मैं इसमें फिक्स करता हूँ फिर से। देखिए इसका ये हिंज जो है डैमेज भी था, तो इसको हम थोड़ा रिपेयर कर दिए खुद से। इसका तो सिर्फ हिंज हमको ढीला करने को मिला था, बट देखे कि पूरा डैमेज है, तो इसको हम रिपेयर भी अपने तरफ से कर दे रहे हैं। सोल्डिंग एरिया ना थोड़ा सा दीजिए तो अयान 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 सोल्डिंग एरिया ना दीजिए। तो देखिए इसमें हम रुआ वगैरह लगाकर इसको फिक्स तो कर दिए, बट सोल्डिंग आयरन लगाकर ये जो थोड़ा थोड़ा उठा हुआ है इसको हटाएंगे सोल्डिंग आयरन से। तब में ये जो है इसको यहाँ पे फिक्स करेंगे। चलिए पहले सोल्डिंग आयरन को गर्म करते हैं, उसके बाद इसको हम बैठाते हैं।